सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है, इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं, उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती, बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब मैं दोस्तों आपको कफ प्रोड्यूस अदर साइन के बारे में बताता हूं कि वो कौन कौन से साइन होते हैं जो कि पेशेंट को कफ के साथ जो है ना वो देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट साइन पेशेंट को देखने को मिलता है कफ के साथ, वो होता है बहुत शदीद जो है ना वो हेडेक। यानी पेशेंट को बहुत शदीद एक दर्द का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है। इन दोस्तों इतना शदीद पेन होता है सर को कि पेशेंट जो है ना वो ऐसा खुद को फील करता है कि वो खुद जो है ना वो पागलपन की तरफ जो है ना वो शिफ्ट हो रहा है। यानी इतना थ्रॉम्बिंग पेन जो है ना वो पेशेंट को देखने को मिलता है। और इसके साथ पेशेंट को एक हार्ट में जो है ना वो कफ के साथ उसमें एक दर्द जो है ना वो देखने को मिल सकती है। उसके साथ पेशेंट को इतनी शदीद कफ जो है ना वो देखने को मिलती है कि उसका कभी कभार जो है ना वो यूरिन जो है ना वो निकल जाता है। यानी इतना एक साइन जो है ना ये भी देखने को पेशेंट को मिलता है। तो दोस्तों नेक्स्ट साइन पेशेंट को देखने को मिलता है कफ के साथ, वो होता है कि पेशेंट को बहुत शदीद कफ के साथ आंखों से एक पानी जो है ना उसका भी निकलने का साइन जो है ना वो भी देखने को मिल सकता है। और इसके साथ पेशेंट को इतना शदीद कफ हो जाती है कि पेशेंट का जो माउथ होता है उसमें एक ब्लड का जो जायका होता है पेशेंट को वो महसूस हो सकता है। और इसके साथ दोस्तों इतनी शदीद खांसी होती है, पेशेंट को इतनी शदीद कफ होती है कि पेशेंट का जो पूरी बॉडी होती है उसमें एक जो है ना जिस्म को हिला के रख देती है। इतनी शदीद खांसी जो है ना वो देखने को मिलती है। और इसके साथ पेशेंट के स्टमक वाले रीजन से एक गोले का एहसास जो है ना वो ऊपर की तरफ जो है ना वो पेशेंट को देखने को मिलता है, कवर अप करती है। तो सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन वो है नेट्रोम्यूर। यानी दोस्तों अगर किसी इंसान को बहुत शदीद कफ है, खांसी है और उसमें पेशेंट को बहुत शदीद जो है ना वो हेडेक का सिम्टम देखने को मिलता है, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन नेट्रोम्यूर बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है कास्टिकम। दोस्तों कास्टिकम ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को कफ के साथ यूरिन निकलने की टेंडेंसी जो है ना वो देखने को मिलती हो। यानी पेशेंट को इतनी शदीद कफ होती हो कि उसके साथ पेशेंट का यूरिन जो है ना वो निकल जाता हो। तो ऐसे केस में